हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ राजश्री और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे घरेलू नुस्खों का यूज करके आप अपने बच्चों की सर्दी खांसी को किस तरह से कम कर सकते हैं। यहाँ दिल्ली में तो ठंड जोरों शोरों से बढ़ रही है। काफी ठंड है अभी 2-4 दिन से ही। ऐसे मौसम में और ऐसी ठंड में बच्चों पे ज्यादा असर देखने को मिलता है। मौसम गर्म से ठंड की ओर जब मूव करता है तो ऐसे में बच्चे इस न्यू एटमॉस्फेयर को अडॉप्ट करने में उनको थोड़ा सा परेशानी होती है। और इस मौसम का जो चेंज रहता है बच्चों की बॉडी में दिखता है। बच्चों की बॉडी अपने आप को अडॉप्ट करती है। ऐसे में बच्चों को सर्दी खांसी, इन्फेक्शंस, वायरल इन्फेक्शंस, कुछ भी कोई भी कारण हो सकता है, लेकिन उनको सर्दी खांसी जुकाम बना रहता है। अभी मैं अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने जाती हूँ और लेने के लिए जाती हूँ तो उसके जो फ्रेंड्स हैं उनको सर्दी खांसी खांसी आती रहेगी, या फिर पार्क वगैरह में मैं जनरली देखती हूँ। तो ऐसी कंडीशन में पेरेंट्स परेशान होते हैं, अपने बच्चों को लेकर के जाते हैं डॉक्टर के पास। अब अगर मैं आपको इजी वे में इन सर्दी खांसियों को भगाने का अच्छा सा उपाय बताऊं तो क्या आप उसे यूज करना पसंद करेंगे? डेफिनेटली हाँ। तो चलिए शुरू करते हैं। आपके किचन पे जो जो चीजें अवेलेबल हैं, उनमें से किन किन चीजों का यूज करके आप अपने बच्चों को आराम दिला सकते हैं, सर्दी खांसी को यूं चुटकियों में गायब कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे अजवाइन और मिश्री की। आप क्या करिए, 1 गिलास पानी में 1 चम्मच अजवाइन लीजिए, उसे एक पतीले में या तो फिर गंजी में गैस में रखिए, गरम करिए गैस में। जब वो थोड़ा सा आधा हो जाए, 5 मिनट उबल जाए, उसके बाद में उसमें थोड़ी सी मिश्री मिलाइए। मिश्री उसमें अपने आप ही घुल जाएगी क्योंकि गर्म पानी में घुल जाती है। मिश्री नहीं मिलाना है तो आप शहद का भी यूज कर सकते हैं। इसे ठंडा होने दीजिए और इसे एक बोतल में भर के आप रख लीजिए। उसके बाद में आप अपने बच्चे को बोलिए, जब भी उसे प्यास लगे कि तुम इसे पियो, सिप कर करके वो थोड़ा थोड़ा इस पानी को पिएगा। दिन भर में वो इस पानी को पी जाए। ऐसा आप 2-3 दिन जब करेंगे तो आपके बच्चे की खांसी गायब हो जाएगी। उसको खांसी 2 या 3 दिन में उसकी खांसी बिल्कुल एकदम से गायब हो जाएगी। आपको कफ सिरप की जरूरत नहीं पड़ेगी। दूसरी बात है, जो दूसरा उपाय है वो है कांसा। आप तुलसी और अदरक को कूट लीजिए, उसके बाद में उसको छान लीजिए, उसका रस निकाल लीजिए 1 चम्मच में, और उसमें थोड़ी सी शहद मिला लीजिए, 4-5 बूंद उसमें शहद मिला लीजिए। शहद डालने से ये मीठा हो जाएगा और शहद खांसी में एंटीबायोटिक्स होता है तो थोड़ा खांसी में भी आराम करेगा। अदरक की मात्रा थोड़ी सी कम डाल सकते हैं या ज्यादा, जैसे आपके बच्चों को पसंद हो। ये इसका कांसा बना करके आप अपने बच्चों को दीजिए। इसे कुछ लोग गर्म करके भी देते हैं। आपका जैसा देना हो आप उस तरीके से दे सकते हैं। दोनों ही तरह से ये आपके बच्चों को फायदा करेगा। आप इसे सुबह बच्चों को खाली पेट दीजिए या तो फिर रात में सोने से पहले दीजिए। जो तीसरा उपाय है वो है कच्ची हल्दी। कच्ची हल्दी आपने देखी होगी, अदरक की तरह ही दिखती है, मार्केट में आपको मिल जाएगी। तो कच्ची हल्दी को पीस करके उसमें आप शहद मिला लीजिए, 1 चम्मच बना करके आप इसे बच्चे को दे सकते हैं। अगर कच्ची हल्दी आपको नहीं मिल पा रही है तो आप पिसी हल्दी जो आपके किचन में रहती है उसका भी यूज कर सकते हैं। और अगर चाहे तो आप हल्दी का यूज करना चाहते हो, शहद भी नहीं यूज करना चाहते हो, तो आप दूध को गर्म करिए, दूध में हल्दी डालिए और इसे अपने बच्चे को पिलाइए। आप इसे रोज रात में अपने बच्चे को दे सकते हैं जब तक उसको सर्दी हो रही है। उसके बाद भी आपको देना हो तो ये ठंड में नुकसान नहीं करेगा। इसे आपको बच्चों को टांसिल में भी ये फायदा करता है। जो चौथा उपाय है वो है शहद का। शहद तो सबके घर में रहती ही है। आप क्या करिए, शहद को एक बोतल में रख लीजिए। उस शहद को अपने बच्चे को दिन भर में 3 से 4 बार या 5 बार भी आप कर सकते हैं, बच्चे को चटाइए। बच्चे को बहुत ज्यादा अगर खांसी आ रही है, उसका कफ सूख रहा है, गला सूख रहा है, तो अपने बच्चे को चटाइए। आप कफ सिरप का यूज मत करिए। कब तक आप कफ सिरप पिलाएंगे? 4 या 5 बार आप कफ सिरप तो नहीं पिला सकते हैं, बट आप शहद का यूज कर सकते हैं क्योंकि एंटीबायोटिक्स है और ये हर्बल है तो आपके बच्चे को नुकसान भी नहीं करेगा। इसे आप अपने बच्चे को चटाइए, उससे आपके बच्चे का जो गला सूख रहा है, बार बार उसको बलगम बन रहा है, उसमें आराम मिलेगा, गले में उसको चिकनाहट मिलेगी। और अगर सर्दी खांसी करते करते आपके बच्चे का पूरा ये जाम हो चुका है, पूरा रेडनेस आ गई है गले के अंदर साइड पे, तो वो भी दूर हो जाएगी। जो 5वां उपाय है वो है पान का पत्ता। जो पान का पत्ता होता है वो भी तुलसी की तरह ही काम करता है। आप पान का पत्ता लीजिए और अदरक लीजिए, उसे आप कूट करके पीस लीजिए। उसके बाद उसका जूस निकाल लीजिए, रस निकाल लीजिए 1 चम्मच में, उसमें आप शहद मिलाइए और अपने बच्चे को इसको पिलाइए। इन 5
तरह के देशी नुस्खों का उपाय करके आप अपने बच्चों की सर्दी को चुटकियों में गायब कर सकते हैं। इसमें से आपको पांचों उपाय नहीं करने हैं तो कोई भी एक, या तो आप अजवाइन मिश्री का यूज कर सकते हैं, ये आपके बच्चे की खांसी के लिए हो जाएगा। तुलसी अदरक का काढ़ा तो फायदा करेगा सर्दी खांसी में, कफ को भी वो करता है, वो सूखने नहीं देता है। तो इन उपायों का यूज करके आप अपने बच्चों को आराम दीजिए, उसको इस सर्दी के मौसम से बचा के रखिए। इससे आपके बच्चे को आराम मिलेगा, और अगर बच्चा खुश रहेगा, उसको आराम मिलेगा, तो आपको भी आराम मिलेगा, आपको भी अच्छा लगेगा, है ना। इसके बाद इनका उपाय करने के बाद में भी एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगी। पूरी ठंड आप एक च्यवनप्राश का एक बॉटल लेकर के आइए, बॉक्स लेकर के आइए, उसमें 1 स्पून अपने बच्चों को पिलाइए। मिल्क के साथ में आप च्यवनप्राश खिला दीजिए, रात में सोने से पहले च्यवनप्राश खिलाइए। ये आपके बच्चे की इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करेगा और थोड़ा सा आपका जो बच्चा रहेगा स्ट्रांग बनेगा, और उसे सर्दी खांसी बहुत ज्यादा जल्दी बार बार सर्दी खांसी नहीं लगेगी। इसके बाद आप अपने बच्चे को पूरे ठंड के कपड़े पहना के रखिए, अपने बच्चों के कान को ढक के रखिए, उसे कैप पहना करके रखिए, पैर में सॉक्स डाल करके रखिए, वो पहने, सॉक्स पहने, गर्म कपड़े पहनाइए उसे, जिससे उसे ठंड जल्दी ना लगे। और एक बार ठंड लगती है तो फिर वो जाते जाते जाती है, मशक्कत करने की जरूरत भी होती है। इसलिए आप थोड़े से कुछ सावधानियों को बरत करके अपने बच्चों को सर्दी खांसी से बचा सकते हैं। ओके, अब हम चलते हैं। अलविदा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें। थैंक यू।